तो दोस्तों, यदि आपकी खांसी किसी भी मेडिसिन से ठीक नहीं हो रही है, लगातार कफ आ रहा है, आप आयुर्वेदिक, एलोपैथी, होम्योपैथी सारी मेडिसिन लेके थक चुके हैं, तो आपको एक बहुत ही आसान घरेलू उपाय बताता हूँ। इस उपाय से आप मैक्सिमम 7 दिन के अंदर अपनी खांसी को पूरी तरह ठीक कर लेंगे। आपको लेना है 1 लीटर पानी और साथ में लेना है 200-250 ग्राम अडूसा। अडूसा जिसका शुद्ध नाम वासा है, गांव में अडूस्टा अडूसा उसको बोलते हैं। हर गांव में आपको बहुत ही आसानी से ये उपलब्ध होता है। तो आपको 250 ग्राम अडूसा लेना है। आपको लेनी है 50 ग्राम अदरक और 5 ग्राम हल्दी। तीनों चीज़ों को कूट पीट के छोटे छोटे टुकड़े करके आपको 1 लीटर पानी में डाल देना है। उस पानी को आपको बॉईल करना है। जब पानी 250-300 ग्राम के लगभग रह जाए तब आप उसको उतार लें, छान लें और पूरी तरह ठंडा कर लें। ठंडा करने के बाद में उसमें 5-7 चम्मच शहद की मिला दें और कांच की बोतल में या फिर स्टील के जग में उसको रख लें और दिन में 3 बार आधा कप पानी आपको पीना है। जब वो पूरा हो जाए तो एक बार और बना लें। मैक्सिमम 7 दिन तक लें। हर हालत में 7 दिन के अंदर आपकी खांसी पूरी तरह ठीक हो जाएगी, सारा बलगम बिल्कुल बाहर आ जाएगा और आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे। ये एक आयुर्वेद की बहुत ही अद्भुत दवा है।